हिमालय की फुसफुसाहटें, मनालीश और राजा की प्रेम कहानी। मनाली के बर्फीले शिखरों की ठंडी आगोश में, जहां ब्यास नदी प्राचीन चीड़ों को लोरी सुनाती थी, रहती थी मनालीश, एक जिंदा दिल लड़की जिसकी आंखें रोहतांग दर्रे की सुबह जैसी चमकदार और बेकाबू साहस से भरी। वह सेब के बागों के बीच बसी एक आरामदायक कॉफी शॉप चलाती थी, जहां थके हारे ट्रेकर्स को मसाला चाय की भाप भरी प्यालियां परोसती। उसकी हंसी घाटी में मंदिर की घंटियों सी गूंजती। एक पतझड़ की शाम, जब सुनहरे पत्ते हवा में नाच रहे थे, आया राजा। दिल्ली की भीड़भाड़ वाली गलियों से आया एक घुमक्कड़ फोटोग्राफर, जो एक टूटे दिल के बाद मनाली की शांत गोद में सुकून ढूंढ रहा था। लंबा और शांत, सोलंग वैली के सूर्यास्तों को टक्कर देने वाली मुस्कान वाला राजा, कैमरा कंधे पर लटकाए मनालीश की कॉफी शॉप में घुसा। उनकी दुनिया एक गिरती चाय की प्याली पर टकराए। मनालीश पोछा लगाते हुए जल्दबाजी में उससे टकराए और गर्म चाय उसके जूतों पर छलक गई। अरे नहीं, बहुत माफी, उसने हाँफते हुए कहा, उसके गाल रोडोडेंड्रोन के फूलों से लाल। राजा ने झुंझलाहट की बजाय हंसा, एक गहरी गड़गड़ाती आवाज जो ठंडी हवा को गर्म कर गई। सालों में सबसे अच्छी छलकन, कैंडिड शॉट के लिए परफेक्ट। उसने कैमरा उठाया और उसकी माफी भरी मुस्कान को फ्रेम में कैद कर लिया। उस भाग्यशाली छलकन से उनके दिन पहाड़ी शॉल के धागों से बुने गए। सुबह जोगिनी झरने के दांतेदार रास्तों पर ट्रैकिंग में बीतती, जहां कोहरे से चूमी झरने केवल प्रेमियों को राज सुनाते। मनालीश ने राजा को जंगली मोरल मशरूम चुनना सिखाया, उनकी उंगलियां छूती। बदले में उसने उसे अपने लेंस का जादू दिखाया। जंगली फूलों के मैदानों में घूमती मनालीश को फ्रीज करता, उसके बाल मध्यरात्रि रेशम से हरे पहाड़ों पर बिखरे। शामें तारों की थीं, वे ओल्ड मनाली के ऊपर एक छिपी चोटी पर चढ़ते, उन्हीं कंबलों में लिपटे, जब आकाशगंगा प्रेमी के वादे सी खुलती। देखो, राजा कहता, उंगली से नक्षत्र खींचते हुए, वो कैसियोपिया शाश्वत, बिल्कुल इस एहसास जैसी। मनालीश उसमें झुकती, उसका सिर उसके कंधे पर, दूर बर्फीले हिमस्खलनों की गड़गड़ाहट के साथ उसकी धड़कन का तालमेल महसूस करती। उन शांत घंटों में वे सपने बांटते, उसका कॉफी शॉप को कलाकारों का आश्रय बनाने का, उसका पहाड़ों की आत्मा दिखाने वाली गैलरी का। लेकिन हिमालय में प्रेम उसकी आंधियों जितना उग्र होता है। एक किस्मत वाली दोपहर, जब वे देव तिब्बा चोटियों के ऊपर पैराग्लाइडिंग कर रहे थे, राजा के हाथ उसकी रक्षा में लिपटे, एक जोरदार हवा घाटी में फट पड़ी। उनका ग्लाइडर पागलों सा दगम गया, दिल नीचे खाई में पत्थरों से गिरते। वे नर्म बर्फ के बिस्तर में दुर्घटनाग्रस्त उतरे, चोटिल लेकिन जिंदा, हवा ईर्ष्यालु आत्मा सी चीखती। उसके बाद संदेह शाम की धुंध सा रेंग आया। क्या अगर ये जंगली जिंदगी हमें निगल ले? मनालीश ने फुसफुसाया, उसके हाथ पर खरोंच बांधते हुए। राजा, चेहरे पर डर की लकीरें, पीछे हटा। मैं तुम्हें इन पहाड़ों को नहीं खो सकता, मनालीश। पहले जैसा नहीं। अलगाव सर्दी से ज्यादा चुभा। दिन धुंधले हो गए, मनालीश की कॉफी शॉप खाली लगी, उसकी चाय बेस्वाद। राजा अपने लेंस में पीछे हटा, मनाली की सुंदरता को अकेले कैद करता, फिर भी हर फ्रेम में उसकी परछाई। दशहरा मेले के दौरान, अलाव की चट्टन और लोक ढोल की ले के बीच, भाग्य ने हस्तक्षेप किया। मनालीश अपनी बहती घाघरा में पारंपरिक नृत्य करती, आग सी लयबद्ध घूमी, उसकी आंखें भीड़ में तलाशती। वहां झिलमिलाती रोशनी में खड़ा था राजा, कैमरा भूला, उसकी आत्मा नंगी। वह भीड़ को चीरता हुआ उसके पास पहुंचा, जब अंगारे मर रहे थे। मैं मूर्ख था, उसने कबूल किया, आवाज बर्फ के नीचे टूटते हुए। पहाड़ों ने तुम्हें नहीं लिया, उन्होंने मुझे तुम्हें दिया। हर चोटी, हर नदी, अब हमारा हिस्सा। आंसू जलती चीड़ की खुशबू से घुले जब मनालीश ने उसे नृत्य में खींचा। वे एक होकर चले, पैर जमीन थपथपाते, हाथ बंधे, भीड़ रंगों के धब्बे में गायब। उस रात से मनालीश और राजा मनाली की जीवंत किंवदंती बन गए। जोड़े ने हवाओं को काबू किया। उन्होंने कॉफी शॉप के ऊपर अपना जीवन बनाया, एक स्टूडियो जहां राजा की तस्वीरें मनालीश के जीवंत पहाड़ी स्केचों के साथ लटकी। यात्री नज़ारों के लिए नहीं, बल्कि सिद्धू और शहद वाले सिबों की साझा थालियों पर फुसफुसाई कहानी के लिए आते, एक गिरती चाय, चुराई नजरें और शाश्वत बर्फों जितना। Tikau Prema ki kahani, ora e sataraha, Daladaras Rani ki Nigarani mem,